बटुक एक शांत और श्रद्धालु भालू था जो जंगल के पास बसे छोटे से गांव में रहता था। वो हर सुबह सूरज निकलने से पहले शांत मन से प्रार्थना करता था। एक दिन बच्चों ने उससे पूछा कि प्रार्थना क्यों जरूरी है। बटुक ने उन्हें पास बैठाया और समझाया कि प्रार्थना से मन को शांति मिलती है। इससे हम अच्छे काम करने की प्रेरणा पाते हैं और बुरे विचार दूर रहते हैं। उसने बताया कि प्रार्थना हमें धन्यवाद देना और मदद मांगना सिखाती है। बच्चों ने भी आंखें बंद कर प्रार्थना की। उन्हें अच्छा और हल्का महसूस हुआ। सबके चेहरे पर मुस्कान आ गई। बटुक खुश हुआ कि बच्चों ने प्रार्थना का महत्व समझा। नैतिक प्रार्थना मन को शांत करती है और हमें सही रास्ता दिखाती है।